हेमंत मोबाइल टेक्निकल में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए पेटीएम बॉक्स जिसकी चार्जिंग सॉकेट ख़राब है। इसको आज हम अच्छी तरह से सही करके आप लोगों को दिखाएंगे। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों। ये वाला चार्जिंग सॉकेट है जो कि जल्दी मिलता नहीं है, इसलिए हम उसको आज दूसरी तरीके से चार्ज करके दिखाएंगे। ये वाला चार्जिंग सॉकेट है जो हम आप लोगों को आज लगा कर दिखाएंगे। इसको अच्छी तरीके से छील लें। इसके बाद बॉडी में होल कर ले सोल्डरिंग पहिए की मदद से। इसमें होल बना ले। होल हो जाने के बाद इसमें चार्जिंग सॉकेट को फिट कर दे अच्छी तरीके से। फिर बैटरी के प्लस माइनस वायर में चार्जिंग सॉकेट का जो प्लस माइनस वायर है उसको सोल्ड कर दे अच्छी तरीके से। फिर इसमें चार्जिंग पिन को लगाकर चेक करें चार्ज वर्क हो रहा है कि नहीं। फिर इसको ऑन कर कर देखें। हमारा चार्जिंग वर्क करने लग गया है दोस्तों। थोड़ी देर वेट करने के बाद ऑन होगा। हमारा पेटीएम ऑन हो चुका है। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे दोस्तों, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों।